अल्लाह ने इन परिंदों को ऐसी आवाजें दी हैं जो आपको हैरान कर देंगी। नंबर 1, हॉर्न्ड स्क्रीमर। इसकी आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई गधा जोर से चिल्ला रहा हो। नंबर 2, ब्लैक कॉलर्ड स्टारलिंग। इस जानवर की आवाज ऐसी है जैसे कोई छोटा बच्चा जोर जोर से रो रहा हो। नंबर 3, लायरबर्ड। यह परिंदा तो मिमिक्री का उस्ताद है। गाड़ी का हार्न, कीमरे का क्लिक या किसी और परिंदे की आवाज सबकी नकल कर सकता है। नंबर 4, ऑस्ट्रेलियन बस्टार्ड। इस जानवर की आवाज इतनी गहरी और भारी है कि सुनकर ऐसा लगता है जैसे कोई शेर दहाड़ रहा हो। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।